हाँ जी हाँ जी। बच्ची नूं फड़ी जरा अगों बोली अगे। So beautiful, जबरदस्त, नाइस बुल। ये कपास की कटाई कर रहे हैं और जिसके अंदर जो जानवर हैं वो अपना खाना भी तलाश कर रहे हैं, इनके पत्ते खा रहे हैं। कॉटन के ये पौधे दूरों ले ला। बहुत जबरदस्त है, ब्यूटीफुल। कैमरा बिल्कुल आगे ले दे मुंह दे।